कैलिफोर्निया में हॉस्टेल फॉल झरना का अद्वितीय खूबसूरतीकारी है। यह झरना योसेमाइटी नेशनल पार्क के अंदर स्थित है और यहाँ का प्रमुख विशेषता यह है कि यह प्रतिष्ठित वाटरफॉल की तरह नहीं है, बल्कि यह झरने का पानी नीचे के बड़े चट्टानों पर गिरता है, जिससे यह आकर्षक और अनोखा दृश्य प्रदर्शित करता है। हॉस्टेल फॉल को देखने के लिए आपको योसेमाइटी नेशनल पार्क का दर्शनीय स्थल विजिट करना होगा और यह अपने प्राकृतिक सौंदर्य के लिए प्रसिद्ध है।